ये बच्चा अपना टॉय सैंड ट्रक एक कंस्ट्रक्शन साइट पर लाया और कंस्ट्रक्शन वर्कर्स उसे रोकने की कोशिश कर रहे थे। हालांकि उसकी माँ उसकी ओर दौड़ी और उसे उठाया। जब माँ अपने बच्चे को समझाने की कोशिश कर रही थी तो खुदाई करने वाले एक्सकवेटर ऑपरेटर को एक आइडिया आया। उसने शवल से थोड़ी सी रेत उठाई, खुदाई करने वाले एक्सकवेटर को थोड़ा आगे बढ़ाया और छोटे बेबी बिल्डर को खुश करने के लिए रेत को टॉय ट्रक में डाल दिया। नन्हा बेबी बहुत खुश हुआ और नाचने लगा। खुदाई करने वाला ऑपरेटर एक्सकवेटर से बाहर आया और टॉय ट्रक उठाकर इसे बेबी को वापस दे दिया। ये हार्ट वार्मिंग वीडियो मेरे तो दिल को छू गई।